हर खांसी का सिरप एक ही नहीं होता है, अलग अलग टाइप की खांसियाँ होती हैं और अलग अलग टाइप के सिरप होते हैं, जैसे एक्सपेक्टोरेंट कफ और नॉन एक्सपेक्टोरेंट कफ। एक्सपेक्टोरेंट कफ मतलब ऐसी खांसी जिसमें बलगम आता है, जिसे गीली खांसी भी कहते हैं। इसके लिए अलग सिरप होता है। इसके लिए हम यूज करते हैं जिसमें ब्रोमेक्जिन या एम्ब्रोक्सोल होता है। इसके साथ और भी ड्रग जुड़े रह सकते हैं, जैसे एम्ब्रोक्सोल के साथ ग्वानिफेनेसिन और टर्बुटालिन। और दूसरी खांसी जिसे अपन नॉन एक्सपेक्टोरेंट बोलते हैं, मतलब ड्राई कफ या सूखी खांसी, इसके लिए अलग ड्रग होते हैं, इसके लिए अलग कफ सिरप होता है। जैसे इसके लिए डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, लेकिन डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन के साथ और भी ड्रग जुड़े रह सकते हैं, जैसे क्लोरफेनिरामीन, फेनिलएफ्रिन। तो हर खांसी में एक ही टाइप का सिरप नहीं लेना है, अलग अलग खांसी हैं, अलग अलग सिरप हैं।